अनोखी क्या खा रही हो? मैगी। ये मैगी है? ये पास्ता पास्ता पास्ता? रोटियों से बना हुआ पास्ता। रोटियों से बना हुआ पास्ता किसने बनाया? मम्मा ने। अच्छा है? हाँ बहुत अच्छा है। बहुत अच्छा है। लग रहा है कड़वा है। नो हम्म, नो लग रहा है कड़वा है। नो। थैंक यू। वेलकम। वो देखते हो उधर मेरा भैया खा रहा है। यम्मी है, यम्मी। ऐसे हाथ करके दिखाओ ना। हाय हाय।